अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम परवेज़ इकबाल है। मैं बूरेवाला डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी से आया हूँ, इधर इस्लामाबाद। तो ये मिसेज़ को लेकर आया हूँ। मिसेज़ ये तकरीबन हमें 15 से 20 साल पुराना मसला है। पहले हमने मुल्तान न्यूरो सर्जन थे सारे के, उनका नाम तो मुझे नहीं याद। उनके पास तकरीबन 4-5 माह इलाज करवाते रहे हैं। फिर हम बूरेवाला आ गए। बूरेवाला में हम काफ़ी बैठते हैं न्यूरो सर्जन, बारी बारी सबसे हमने कॉन्टैक्ट किया, लंबी चौड़ी मेडिसन। और अब हालात ये थे कि ये मेडिसन बर्दाश्त नहीं थी होती, मेडिसन खा नहीं सकते थे। तो फिर मैंने अचानक फ़ेसबुक पे देखा इनका, तो मैं सर के पास आया हूँ। आज हमें तीसरा दिन है इधर आए हुए। तो हम इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इससे ये कह रही हैं कि आपसे 50% से ज़्यादा हमें पहले से रिलैक्स फ़ील कर रही हैं। तो मेरा मशवरा यही होगा कि आप मेडिसन से जान छुड़वाएँ और इधर तशरीफ़ लाएँ, इंशाल्लाह बेहतर होगा। थैंक यू।